लीजिए आपका ग्रुप डी का फॉर्म भरा गया। ठीक है। अरे कहाँ से बुआ? अरे थोड़ा चाचा ग्रुप डी का फॉर्म भरने आए थे। ओ जो लाइना पर गिटिया चुने हुए है फॉर्म का। अच्छा तू बेटा मैं बाबू के नाम में रोशन करो। जा जा पापा एगो न्यूज़ सुनला है? काचे बेटा? अरे 8वां वेतन लागू हो गई। ये क्या हो गई बेटा? अरे जितना सरकारी नौकरी करे वाला है ना हाँ। सबके सैलरी दुगना हो गई। सही में? हाँ तो बोला ना ग्रुप डी के नौकरिया वाला और सैलरी 80,000 हो गई। हाँ बेटा। हाँ। तो रुकिए हमारे काम से में बेटा ये ले डॉक्यूमेंट्स और जाके ग्रुप डी का फॉर्म भर के आओ। सुबह बेटा भर दे फॉर्म जल्दी जाके भर के आओ।